व्हाट्सअप पीपल, कैसी है लखनऊ की जनता। वेलकम है आपका हमारे यूट्यूब चैनल जी फोर्स टेक में। जैसा कि आप देख सकते हैं कि हमारे पास पीसी बिल्ड होने के लिए आया था। ये पीसी बिल्ड बजट फ्रेंडली बिल्ड है और ये इसकी जो ओवरऑल कॉस्ट है ये पड़ी है 65,000 रुपीज़। और ये जो कैबिनेट है ये बेसिकली अगर थोड़ी डिटेल में बात करें तो ये कैबिनेट स्पेक 5 कॉर्सेयर की, और इस पे जो सी प्रोसेसर लगा हुआ है वो है इंटेल कोर i5। और रही बात इसकी SSD की बात करें तो इसकी SSD है XPG की M.2 S11 Pro। और रही बात इसकी पावर सप्लाई की, इसकी जो पावर सप्लाई है वो आपका CV Force 50 कॉर्सेयर की। इसका सबसे इंपॉर्टेंट कंपोनेंट है आपका मदरबोर्ड ASUS का EXB460M। और जो इन सब चीज़ों को पूरा करती है वो ग्राफिक कार्ड फाइनली जो है कलरफुल का GTX 1050 Ti। और ज़्यादा जानकारी के लिए आप चाहें तो हमारे डिस्क्रिप्शन में जा सकते हैं। सिनेमैटिक्स के लिए स्टे ट्यून्ड।